عليك السلام يا عقبة الدين يا قرة العين وسنة الله يا الله إن يشرب من ذكر عز الطيب كالنهار جد رسول ما شاء الله لغاله فقد مع من نجدك أو وفاك ذات الكسى ودرس عصامنا والكسى قال السلام عليك يا جدا والسلام عليك يوم الاغتار هو طلعنكم ومنكم وطلق الكسى قال رسول الله عليك السلام يا بلدي يا شعب امتي قد انطرت فتحنا اللهم صل على محمد وآل محمد وقبل التزالي كعب الحسن بن طال الرسول وقال السلام عليك يا بنت رسول الله وقلت عليك السلام يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين قال يا فاطمة يشرب منك قرابة طيبة كالنهار يضحي واليوم من رسول الله فقلت معها وما ولدك ذات الكسى فقران عليه السلام نهر الكسى وقال السلام عليك يا رسول يا غفير يا وسيم وخليفة وصائم الغائب قد انطلق ودخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد ثم أتيتنا وقلت السلام عليك يا بطاه يا رسول الله أتدرنكم ما كنت تلبس فقال رسول الله عليك السلام يا بنت ويا بضعتي قد انطلق فدخلت اللهم صل على محمد وآل محمد فلم تمن جميعا تحت الكسى أخذ عربي رسول الله بدر الكسى وعامية بيد جمع السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصة لهمهم لهمي ودمهم دمي يظلمني من يظلمهم ويظلمني ويظلمهم أنا أحب لمن حاربهم وسهل من لمن سالمهم ودون عداهم ومهب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم وليس بعودك بركاتك ورحمتك وفعل رضوانك علي وعليهم وعزم عنهم الرنس وافتح لهم تدبيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكة ويا سبحان ولا أرزق مدحية ولا قبر المنى
ولا فلك يكون ولا بحر لفلك يزيل في محب الحولات فبسط الذين هم تهت الكسب فقال لجبريل يا رب ومن تهت الكسب فقال عز وجل لهم أهل بيت النبوة هم أهل الرسالة هم فاطمة وأبو عاد وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبريل يا رب أتظنون أن بذلك لكل صادقا فقال الله نعم قد أنذرت فحفظ لم جبريل قال السلام عليك يا رسول الله الذي قال اقرب السلام ويحسن الي ذوي الكرام ويقول لك عزتي وجلالي اني مفرطه عن مبنيه ولا غرزا مدحيه ولا قمرا منيرا وشمس مزيه ولا فلك يدور ولا بحر يرفع يزيل لاجلكم ومحبتكم وغنمكم فهل تعزلوا لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا امين ولي الله انه نعم قد انذرت ودخل جبريل وانا تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فقرر من الله قد عليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وقال للنبي يا رسول الله أخبرني ما لجلسنا حول تحت الكساء يقول الله فقال النبي والذي بعثنا بالأكرم والسلطان الرسالة التي أمتك خبرنا هذا في محفل المحافلة يمشي يتنوح الدين إلى عامنا ذلك لهم الرحمة وعفر من الملائكة واستغفر تفرقوا فقال عليه السلام إذا ما الله حزن وقال شيئتنا ورب الكعبة اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم
ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وإلهك تسكنه أرزك أتبعه وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yom Karbala
محمد و آل محمد بلند ترین صلوات بار دیگر نعرے صلوات جان زہرا و مرتضی زینب جان زہرا و مرتضی زینب کشتی دین کی ناخدا زینب کشتی دین کی ناخدا زینب اور بیٹھا کاغذ پہ سوچتا ہے قلم بیٹھا کاغذ پہ سوچتا ہے قلم کیسے لکھے تیری ثنا زینب
तायरे फिक्र लाख ऊंचा उड़ा, तायरे फिक्र लाख ऊंचा उड़ा, ना मिला तेरा नक्शे पा ज़ैनब। और कैसे इरफ़ा हो तेरी हस्ती का, कैसे इरफ़ा हो तेरी हस्ती का, ज़हन इंसान से मावरा ज़ैनब, ज़हन इंसान से मावरा ज़ैनब। और क्यों ना हासिल दवाम हो तुमको, क्यों ना हासिल दवाम हो तुमको, तुमसे दीने खुदा बचा ज़ैनब, तुमसे दीने खुदा बचा ज़ैनब। और मशवरा जिससे खुद इमाम करें, मशवरा जिससे खुद इमाम करें, मर्तबा था ये आपका ज़ैनब। और तेरे भाई की एक ठोकर ने, तेरे भाई की एक ठोकर ने कसर शाही को ढा दिया ज़ैनब। करबला में निसार कर डाला, करबला में निसार कर डाला, अपना घर अपने अकरबा ज़ैनब। भाई को याद करके रोती थी, भाई को याद करके रोती थी, सोचती जब थी करबला ज़ैनब। बेरिदाई अतश वकूफ़ा ओ शाम, बेरिदाई अतश वकूफ़ा ओ शाम, जुल्म की है ये इंतहा ज़ैनब। नैनवा था हुसैन का मैदान, नैनवा था हुसैन का मैदान, कूफा और शाम है तेरा ज़ैनब। और कैसे आता ना इनकलाब वहाँ, कैसे आता ना इनकलाब वहाँ, हुर्रियत की थी रहनुमा ज़ैनब, हुर्रियत की थी रहनुमा ज़ैनब। और ये इस शेर पे तवज्जो चाहूँगा कि कौन कैदी है कौन है आज़ाद, कौन कैदी है कौन है आज़ाद, तेरा लश्कर यजीद या ज़ैनब, तेरा लश्कर यजीद या ज़ैनब। और मातम शाह और यजीद का घर, मातम शाह और यजीद का घर, कौन करता ये माँ सेवा ज़ैनब। और रोज़े मुस्तफ़ा सुने कैसे, रोज़े मुस्तफ़ा सुने कैसे, जो सुनाती है माजरा ज़ैनब। घर जो पहुंची तो याद आए पिसर, घर जो पहुंची तो याद आए पिसर, खुल के तब रोई मांगता ज़ैनब। और शह का पुरसा कबूल हो बीबी, शह का पुरसा कबूल हो बीबी, है ये अदना से इल्तिजा ज़ैनब। और मजलिसे शह में जो भी आ जाए, मजलिसे शह में जो भी आ जाए, पूरा सबका हो मुद्दुआ ज़ैनब। ये आखिरी दो शेर हैं कि काश अब इसने बारियाबी हो, काश अब इसने बारियाबी हो, देख लूँ रोज़ा आपका ज़ैनब। जो अता आपसे हुआ मुझको, जो अता आपसे हुआ मुझको, मैंने उतना ही बस लिखा ज़ैनब। और दिल में एजाज बस ये हसरत है, दिल में एजाज बस ये हसरत है, पढ़ ले मेरा लिखा हुआ ज़ैनब। जाने जहरा ओ मुर्तुज़ा ज़ैनब, कश्ती ए दीन की ना खुदा ज़ैनब। नारे सलवात बाबा से बुलंद, क्या कह रहे हैं, बारे दिगर नारे सलवात। एक मरतबा मिलकर बुलंद आवाज से दुरूद पढ़ लीजिए। क्या वजीफा ये हसीन बंदा ये दीदार का है, क्या वजीफा ये हसीन बंदा ये दीदार का है, नाम होटों पे सदा हैदर कर्रार का है, नाम होटों पे सदा हैदर कर्रार का है।
और कल्ब रोशन है विलायत की ज़िया से उसकी, विलायत की ज़िया से उसका खम जबी सजदे में, और सजदा ये गफ्फार का है। हम जबी सजदे में और सजदा ये गफ्फार का है। मोल ली हम की रजा नफ्स को बेचा सोकर, मोल ली हम की रजा नफ्स को बेचा सोकर, मुसीफे हम में बयां एक हसीन व्यापार का है। और हलता आई कभी ताजे विलायत पाया, हलता आई कभी ताजे विलायत पाया, बात इंफाक की पर मामला मेयार का है, बात इंफाक की पर मामला मेयार का है। और हाथ कटवा के फलक बोझ जो तामीर किया, हाथ कटवा के फलक बोझ जो तामीर किया, मोजज़ा कसरे वफा बस तेरे मेमार का है, मोजज़ा कसरे वफा बस तेरे मेमार का है। नाम शब्बीर का सुनता हूँ तो नम होती है आँख, नाम शब्बीर का सुनता हूँ तो नम होती है आँख, ये तरीका तो मेरे इश्क के इजहार का है, ये तरीका तो मेरे इश्क के इजहार का है। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद तरीन सलवात, बंदगी रब की हो बंदों के लिए दिल में खुलूस, बंदगी रब की हो बंदों के लिए दिल में खुलूस, रास्ता रास्ता बस ये गुलामे शहे अबरार का है। और सर झुकाए हुए खून रोता है गैरत का इमाम, सर झुकाए हुए खून रोता है गैरत का इमाम, सामना सैयद सज्जाद को बाजार का है। और जिनकी राहों में बिछाते हैं मलक पलकों को, जिनकी राहों में बिछाते हैं पलक मलकों को, जिनकी राहों में बिछाते हैं मलक पलकों को, आज कांटों पे सफ़र देखो ननवार का है। और मुंतकिम मुंतकिम खून हुसैनी है लकब मेहंदी का, बर मोहम्मद वार मोहम्मद बुलंद तरीन सलवात, मुंतकिम खून हुसैनी है लकब मेहंदी का, उनके बंदों में शरफ हजरत मुख्तार का है। और बाद अय्याम अज़ा बदलेंगे काले कुर्ते, हम पे एहसान ये मुख्तार की तलवार का है, हम पे एहसान ये मुख्तार की तलवार का है। और घर पे एजाज के जन्नत में इबारत है रकम, घर पे एजाज के जन्नत में इबारत है रकम, ये सिला मदे अली में तेरे अशार का है। क्या वजीफा ये हसी बंदे दीदार का है, नाम होठों पे सदा है दरे करार का है। नारे सलवात बाबा से बुलंद। हाज़रीन मजलिस के मरहूमीन के लिए, बानियान मजलिस के मरहूमीन के लिए, हमारे मरहूमीन के लिए एक मरतबा सूरतुल फातिहा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين،
الحمد لله كما هو أهله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين دعا سرکار امام زمانہ سب مل کے بلند آواز الہی عظم البلاء وبرح الخفا وانکشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرست علينا وأطاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحق فرجا عاجلا قريبا البصر أواق رب الدواس يا محمد يا علي يا علي يا محمد يا علي يا يعني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران خڑے ہو جائیے يا مولانا يا صاحب الزمان أدركني العجل يا أرحم الراحمين بحق محمد وعجل فرجهم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وابتغوا إليه الوسيلة بلند ترین صلوات وعجل فرجهم اذان واجب الاحترام خالق کائنات پوری کائنات کے تمام انسانوں کو سمجھا رہا ہے کہ لوگوں جب بھی مجھ سے کچھ مانگنا ہے تو ڈائریکٹ آنے کی کوشش نہ کرنا بلکہ کوئی معصوم وسیلہ تلاش کر کے میرے در پہ آنا اب اذان محترم کل بھی آپ نے سنا کہ الحمدللہ اللہ کا کرم کہ ہماری تو بچپن سے عادت ہے کہ ہم یا اللہ مدد بھی کہتے ہیں یا علی مدد بھی کہتے ہیں علی کو بھی وسیلہ بناتے ہیں نبی کو بھی
वसीला बनाते हैं। मगर कल आपने सुना कि बाज़ लोग कहते हैं कि या अली मदद कहने से हमें मना करते हैं। बाज़ लोग कहते हैं सिर्फ या अल्लाह मदद कहो। अज़ान मोहतरम कल भी आपने सुना, आज गुफ्तगू को आगे ले जाएं। भाई अजीब लोग हैं ये लोग जो कहते हैं सिर्फ या अल्लाह मदद कहो। ये कुरान भी पढ़ने वाले हैं, ये वो नहीं है जो कुरान नहीं पढ़ते, ये वो हैं जो कुरान को भी पढ़ते हैं मगर फिर भी कहते हैं कि सिर्फ या अल्लाह मदद कहो। जबकि कुरान में सूरह मोहम्मद में खुद खुदा कह रहा है इन तंसुरुल्लाह यंसुरुकुम, यानी अल्लाह खुद गैरुल्लाह से मदद मांग रहा है। क्या भाई अल्लाह कुरान में कह रहा है जो मुझे मदद करेगा मैं उसे मदद करूंगा। भाई या अल्लाह मदद कहना मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है, इबादत है। कल आपने सुना शिया भी कहता है सुन्नी भी कहता है दिन में 10 मरतबा या अल्लाह मदद। लेकिन ये जो कहते हैं कि सिर्फ या अल्लाह मदद कहो गैरुल्लाह से मदद न मांगो, ये जो कहते हैं कि गैरुल्लाह से मदद मांगना बिदअत है, ये बात गलत है। क्योंकि खुद खुदा कुरान में कह रहा है अगर मुझे मदद करोगे मैं तुम्हें मदद करूंगा, यानी गैरुल्लाह से मदद मांगना खुदा की सुन्नत है। भाई हम पे एतराज ना करो, बल्कि अल्लाह ने सिर्फ मदद नहीं मांगी, अल्लाह ने तो कहा वा अक्रिजुल्लाह कर्जन हसना, अल्लाह तो कर्जा भी मांग रहा है। सलवात पढ़े बावाज़े बोलन मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरज। अब जरा रसूल की सुन्नत भी देख ले कि अल्लाह के रसूल का सिलसिला क्या है। क्या अल्लाह के रसूल भी सिर्फ डायरेक्ट अल्लाह से मदद मांगते हैं या अल्लाह के रसूल भी गैरुल्लाह से मदद मांगते हैं? तो जब तारीख उठाई तो तारीख में मिला कदम कदम पे अल्लाह के रसूल भी गैरुल्लाह से मदद मांग रहे हैं। कभी दावत जुल अशीर में कह रहे हैं कौन मेरी मदद करेगा, कभी मैदाने जंग खंदक में कह रहे हैं कौन उमर बिन अब्दुवत से मिलने जाएगा, कौन उमर बिन अब्दुवत से लड़ने जाएगा, कभी शबे हिजरत को कह रहे हैं कौन मेरे बिस्तर पे सोएगा। जरा रसूल से पूछ ले, वो लोग जो एतराज करते हैं ना कि सिर्फ या अल्लाह मदद कहो, वो लोग जो कहते हैं ना गैरुल्लाह से मदद मांगना बिदअत है, जरा उनसे पूछ ले कि जरा रसूल की जिंदगी को देख लो। रसूल खुदा ने ज़ुल अशीर में ये नहीं कहा मेरे अल्लाह आसमान से मेरे लिए कोई मददगार भेज दे, जंग खंदक में ये नहीं कहा मेरे अल्लाह आसमान से कोई फरिश्ता भेज दे जो उमर बिन अब्दुवत से लड़ने जाए, शब हिजरत को ये नहीं कहा मेरे अल्लाह आसमान से कोई फरिश्ता भेज दे जो मेरे बिस्तर पे सो जाए, बल्कि अपने असहाब से पूछ रहे हैं कौन मेरे बिस्तर पे सोएगा। या रसूल खुदा मदद, या रसूल खुदा आप लोगों से पूछ रहे हैं, आप लोगों से मदद मांग रहे हैं अपने असहाब से, तो रसूल ये कहेंगे मदद मांगना मेरी सुन्नत है। तो एतराज न करें कि या अली मदद न कहो क्योंकि वो बिदअत है उनकी लिहाज से, बल्कि या अली मदद कहना रसूल की सुन्नत है। मगर अल्लाह के रसूल ने पहले खुला ऐलान किया, अल्लाह के रसूल ने पहले कहा कौन मेरे बिस्तर पे सोएगा, पहले डायरेक्ट नहीं कहा अली आप सो जाइए। अल्लाह के रसूल ने कहा अय्युकुम यबीतु अला फिराशी, तुम में कौन मेरे बिस्तर पे सोएगा। अल्लाह के रसूल से पूछ लेते हैं या रसूल खुदा आप तो जानते हैं कि मौत के बिस्तर पे अली के अलावा कोई नहीं सोएगा, तो आप पूछ क्यों रहे हैं? तो जवाब एक ही मिलेगा, मैं पूछ इसलिए रहा हूं ताकि कल कोई एतराज ये ना करे कि रसूल ने अली को मौका दिया हमें मौका ना दिया। मैं मौका दे रहा हूं देखूं कौन अपनी जान रसूल की जहां पे कुर्बान करता। सलवात पढ़ी बाबा से बोला मोहम्मद वाले मोहम्मद वाज, यही कहते हैं ना कि रसूल बार बार अली को आगे भेज
फजाइल अली के सुनाते हैं तो रसूल ऐलान कर रहे हैं, सारे असहाब से मदद मांग के कह रहे हैं, कौन है जो मेरे बिस्तर पे सोएगा, कौन है जो मौत के बिस्तर पे सोएगा, कोई नहीं उठा, एक उठा, बार बार उठा मेरा मौला अली उठा। यार मेरे मौला अली उठे, यार मेरे आका अली उठे। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद वअज्जिल फर्ज। मेरे आका अली उठे, मेरे रसूल खुदा ने कहा या अली ये कोई मामूली बिस्तर नहीं, ये कोई फूलों का बिस्तर नहीं, ये मौत का बिस्तर है। 40 कबीले के लोग होंगे, 40 बिरहना तलवारें होंगी और बिस्तर पे सोए हुए के टुकड़े टुकड़े करने की नीयत से आए होंगे। या अली क्या फिर भी आप इस मौत के बिस्तर पे सो जाएंगे? हम और आप होते तो पहला सवाल ये पूछते, या रसूल खुदा मैं बिस्तर पे सो जाऊं क्या मैं बच जाऊंगा? मगर मौला अली ने कहा या रसूल खुदा मेरे आपके बिस्तर पे सोने से क्या आप बच जाएंगे? अपनी जान की फिक्र नहीं, रसूल के जान की फिक्र। ये होता है हकीकी आशिक़े रसूल। हकीकी आशिक़े रसूल वो होता है जो रसूल पे अपनी जान कुर्बान करता है। या रसूल खुदा मैं तो बिस्तर पे सो जाऊंगा मगर क्या आपकी जान बचेगी? अल्लाह के रसूल ने फरमाया या अली हाँ मेरी जान बच जाएगी। तो अब अल्लाह के रसूल को मेरे मौला अली कहते हैं या रसूल खुदा तो आप बेफिक्र होकर चले जाइए, सत्ता के मिन शाकिरीन आप मुझे शुक्र करने वाला पाएंगे। अज़ाने मोहतरम, जब मुसीबत आती है, जब कोई मौत सामने आती है, इंसान शुक्र नहीं करता। क्योंकि कुरान में हमने देखा कि हजरत इब्राहिम ने ख्वाब देखा कि इस्माइल का सर कलम कर दे। इस्माइल से कहा बेटा अल्लाह का हुक्म है। इस्माइल ने कहा ए मेरे बाबा आप अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह का हुक्म जारी कर दीजिए, मगर फसतजिदुनी इंशा अल्लाह बाबा आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। वहां भी मौत है, यहां भी मौत है। इस्माइल मौत को देखकर सब्र कर रहे हैं, करे बाबा आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। मगर यहाँ मौला अली कह रहे या रसूल खुदा आप मुझे शुक्र करने वाला पाएंगे। अज़ान मोहतरम, सब्र होता है मुसीबत पे, शुक्र होता है नेमत पे। यानी इस्माइल मौत को मुसीबत समझ रहे हैं, अली मौत को नेमत समझ रहे हैं। आप मुझे अली मौला ने कहा या रसूल खुदा आप चले जाइए, आप मुझे इंशाअल्लाह शुक्र करने वालों में से पाएंगे। अब मेरे रसूल ने क्या किया, अपना अमामा अपनी दस्तार अली को पहनाई, अपनी अबा अली को पहनाई। जरा रसूल से पूछे या रसूल खुदा आप क्या कर रहे हैं? तो रसूल जवाब में ये कहेंगे मैं अली को नबी की शबी बना रहा हूँ। तो एक और एतराज का जवाब भी मिल गया। ये जो कहते हैं शबी बनाना बिदअत है, भाई शबी बनाना बिदअत नहीं है, नबी की सुन्नत है। अच्छा जाने मोहतरम, अब एक सवाल, अल्लाह के रसूल ने अली मौला को बिस्तर पे तो सुला दिया, आप तो जानते हैं क्यों सुलाया, क्योंकि दूसरों में हिम्मत न थी इतनी कि रसूल के बिस्तर पे सो जाएं। मगर एक और वजह भी थी, और ये वजह ये है कि हजरत उम्मे सलमा रसूल की जोजाए मुबारका कहती हैं कि हमारी जब सुई गुम हो जाती थी तो हम सुई तलाश नहीं करती थी, हम इंतजार करती थी कि रसूल खुदा कब घर वापस आएंगे। क्यों, रसूल खुदा के आने से आपके सुई का क्या रिश्ता? तो हजरत उम्मे सलमा कहती हैं रसूल के चेहरे से इतना नूर निकलता था कि रसूल के चेहरे के नूर से रात के अंधेरे में गुमशुदा सुई मिल जाती थी।
यानी रसूल का चेहरा कोई मामूली चेहरा न था, रसूल का चेहरा कोई आम चेहरा न था, रसूल का चेहरा नूरानी चेहरा था, रसूल का चेहरा वो चेहरा जिससे नूर निकलता था। अब अल्लाह का हुक्म आया, ए मोहम्मद आप ऐसे निकल जाएं कि दुश्मनों को काफरों को पता न चले कि बिस्तर पे नबी सो रहे हैं या कोई और सो रहा है। अब रसूल का चेहरा नूरानी चेहरा, अब अगर नूरानी की जगह पे कोई बेनूर आ जाता, अब भाई अगर नूर के बिस्तर पे कोई बेनूर आ जाता दुश्मन समझ लेते नबी जा चुके हैं कोई और सो रहा है। तो बस जरूरत इस बात की थी कि नबी के चेहरे पे नूर के बिस्तर पे वो आए जिसके चेहरे से वही नूर निकलता है जो नबी के चेहरे से निकलता है। जब कायनात में ऐसे को तलाश किया या नबी नजर आए या अली नजर आए, जब कायनात में ऐसा चेहरा तलाश किया जिसके चेहरे से वही नूर निकले जो नबी के चेहरे से निकलता है, या मौला नबी नजर आए या मौला अली नजर आए। बस एक जुमला सिर्फ में हदिया करते हुए आगे बढ़ूं कि भाई जो नबी के बिस्तर पे न सो सके वो नबी के मिंबर पे कैसे बैठ सकता है। सलावत पढ़े बाबा से बोला अल्लाह कह रहे, देखो ये अल्लाह की भी सुन्नत है, बार बार अल्लाह खुद गैरुल्लाह से मदद मांग रहा है, रसूल की भी यही सुन्नत है। पूरी तारीख में बार बार रसूल कह रहे हैं कौन है जो मेरी मदद कर, अगर तारीख ने मुसलसल बताया कि बार बार अली मौला ने कहा या रसूल खुदा मैं आपकी मदद करूंगा, या रसूल खुदा मैं आपका मददगार बनूंगा। अली मौला रसूल खुदा के मददगार हैं, तो यकीनन हम भी जब मुश्किल में, कल आपने शेर सुना कि मुश्किल की मौत है मेरे मुश्किल कुशा का नाम, मुश्किल बड़ी से बड़ी आ जाए तो अली को वसीला बनाओ, मुश्किल खत्म हो जाएगी, मुश्किल नाबूद हो जाएगी, मुश्किल टल जाएगी, मुश्किल दोबारा वापस आने का सोचेगी भी नहीं। मगर कल आपने सुना एक बड़ी प्रॉब्लम हम में है, हम में प्रॉब्लम ये है कि हम या अली मदद तो जरूर कहते हैं, आशिक़े अली तो हैं, अली से मुश्किलात में मदद तो जरूर मांगते हैं, मगर बड़ी प्रॉब्लम हम में ये है कि दुआ करते हुए जबां से तो कहते हैं अली मौला मदद फरमाइए, मगर दिल में शक और आउट रहता है, पता नहीं मौला देंगे या नहीं देंगे, पता नहीं मौला अदा करेंगे या नहीं करेंगे। इंशाल्लाह आप लोग तो ऐसे नहीं होंगे, लेकिन मैंने अक्सर मोमिन को देखा, तकरीबन हमें 20 साल हो गए मशहद में रहते हुए, वहां तो माशाल्लाह दुनिया भर के जायरीन आते हैं और सारे बेचारों का हमने हाल देखा, अक्सरियत का यही हाल था कि वो दुआ तो करते थे मगर फिर जब हम बात करते थे, जब गुफ्तगू करते थे, पूछते थे हाँ भाई बताइए, कहते हमने मांगा तो है इमाम रज़ा से, अब इंशाअल्लाह देखें अता कब होती है, होती भी है कि नहीं होती। बस ये जुमला वो जुमला है जो आपकी दुआ को रिजेक्ट कर देता है। देखिए दुआ की कुछ शराइत हैं, यकीनन मेरा मौजू शराइत दुआ नहीं है, मगर उन दुआ की शराइत में से एक शर्त ये है कि जब मौला से मांग रहे हो शक के साथ न मांगना, यकीन काबिल मुझे अता होगी तो इस दर से होगी, मुझे मिलेगा तो इसी दर से मिलेगा। अब देखिए अक्सर बेचारे मोमिनी दुआ तो करते हैं मगर उनका हाल इस बेचारे अंधे जैसा है। एक अंधे का वाकया बड़ा मशहूर मारूफ वाकया है कि जनाब अंधा था, इमाम के हरम पे आ गया दुआ मांगने के लिए, कहा मौला मुझे आंखें दीजिए, और जनाब उसकी दुआ कबूल नहीं हुई। एक हफ्ता, एक महीना, एक साल दुआ करता रहा, देखा उसकी दुआ कबूल नहीं हो रही, तो उसने कहा चलो ठीक है, काम शाम तो है नहीं, कुछ आता भी नहीं है, आंखों से भी करता हूँ, हरम के बाहर खड़े होके फकीरी कर लेता हूँ। वो फकीरी करने लगा और जनाब सालों साल गुजर गए, 5 साल 10 साल 15 साल कितने साल गुजर गए, और जनाब कई सालों के बाद जनाब ये इमाम के दर का फकीर बन चुका है। एक बादशाह आया इमाम की ज़ियारत के लिए और जनाब उस बादशाह ने देखा एक अंधा फकीरी कर रहा है, पूछा अंधे तू फकीरी तो कर रहा है, तुझे पैसे तो दे देंगे, लेकिन तू जिस दर पे खड़े होकर फकीरी कर रहा है ये कोई मामूली दर नहीं, क्या तूने इमाम से अपनी आंखों के लिए कभी दुआ मांगी?
हाँ बादशाह सलामत, मैंने तो बड़ी दुआएं मांगी है, मैं तो हर रोज सुबह उठता हूँ, हर नमाज के बाद यही दुआ करता हूँ, मौला मुझे आंखें दे दीजिए। बादशाह ने कहा तो फिर क्या हुआ? कहा बस 5-10-15 साल हो गए दुआएं करते करते, वक्त गुजर गया मगर मौला ने आंखें न दी। बादशाह ने यहाँ सुना, उसे गुस्सा आया, जलाल आया, कहा बेशरम ये क्या बातें कर रहे हो, ये हो ही नहीं सकता, तू इमाम से मांगे और इमाम अदा न करे, ये क्या जुमला तुमने कह दिया। अब सुनो, मैं तुम्हें फाइनल अल्टीमेटम दे रहा हूँ, मैं ज्यारत करने जा रहा हूँ, ज्यारत करके वापस आऊंगा, अगर तुम्हें आंखें नहीं मिली तेरा सर काट दूंगा, तेरा सर कलम कर दूंगा। अब जनाब ये वो शख्स था जो 15 साल से 10 साल से 5 साल से दुआएं मांग रहा था, मौला आंखें दीजिए, मौला आंखें दीजिए, उसे आंखें न मिली। अब 15 मिनट वो ज्यारत करके वापस आया, देखा नाबीना बीना हो गया। भाई क्यों? क्योंकि वो 5 साल 10 साल 15 साल दुआ वैसे ही मांग रहा था, दिल में यकीन नहीं था, दिल की गहराइयों से नहीं मांग रहा, वैसे ही जबानी, जैसे हम जबानी शिया होते हैं ना, पासपोर्ट वाले शिया, के नाम अली होता है, नाम हुसैन होता है, मगर किरदार न अली का होता है न हुसैन का किरदार होता है, वैसे ये जबानी दुआ मांग रहा था, मौला अता कीजिए, मौला अता कीजिए। मौला भी जानते थे ये दिल से नहीं मांग रहा, यहां इसने दिल से मांगा वहां मौला ने आंखें अता कर दी। ये अभी तक जब ये अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाजिल, यहां चूंकि पहले जब मांग रहा था नॉर्मल मांग, अब जान का खतरा था, अब उसने कहा मौला अब अगर नहीं बचाएंगे तो सर कट जाएगा। अब देखिए खुद इमाम जमाना ने फरमाया कि ए हमारे शियो, जरा दिल की गहराइयों से हमसे मदद मांग कर तो देखो। मसला यही है, प्रॉब्लम यही है कि हम दिल की गहराइयों से इमाम से नहीं मांगते। मसला यही है कि हमको इमाम पर यकीन नहीं होता दुआ मांगते। एक आपको मशहूर मारूफ वाकया सुना और फिर मसायद की तरफ। बहरेन का वाकया है, आपने नाम सुना होगा ईसा बहरेनी का, ये वो हैं जिनको इमाम जमाना की ज़ियारत हुई। बहरेन का मशहूर मारूफ वाकया है, किसी से भी पूछे, किसी किताब पे भी आप देखें बहरेन के शियों का वाकया, ये वाकया सरे फहरिस्त होगा, सबसे बड़ा वाकया। क्या हुआ? बहरेन का एक बादशाह था जिसका दीन से कोई लेना देना न था, वो शियों के साथ भी अच्छा चलता था, अहले सुन्नत के साथ भी अच्छा चलता था, मगर इस बादशाह का एक वजीर था जो नासिबी था। आप तो जानते हैं नासिबी कौन है, नासिबी वो है जो अहले बैत को गालियां देते हैं, दुश्मन है अहले बैत के, ये वो है जो अहले बैत को बुरा भला कहते हैं, पक्के दुश्मन होते हैं, शियों की भी पक्के दुश्मन है। तो ये नासिबी वजीर जो था, इसे ये बात अच्छी नहीं लगती थी कि भाई ये बादशाह जो है शियों के साथ बड़ा अच्छा चल रहा है। अच्छा, क्योंकि शियों ने बादशाह को बताया कि भाई हम हक पर हैं, हम वही कर रहे हैं जो रसूल ने कहा, हम वही कह रहे हैं जो रसूल हमें समझा कर गए, उसे कन्विंस कर लिया, बादशाह कन्विंस हो गया, उसका दीन से कोई लेना देना था नहीं, और बादशाह समझने लगा कि शिया हक पर है। मगर जनाब नासिबी हर रोज सोचता था कि कोई ट्रिक हो जाए, कोई साजिश हो जाए कि मैं इन शियों को नाबूद कर दूं। शियों को नाबूद करने के लिए हर जमाने में दुश्मनों ने कोशिश की, मगर आज तक जो शिया जिंदा है ये इमाम जमाना का कर्म है, ये इमाम का एहसान है। सलावत पढ़ी बाबा जो वाजिल, एक मर्तबा ये नासिबी वजीर अपने बादशाह के पास एक अनार लेकर आ गया, और अनार पे क्या लिखा था? ये लिखा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 1, 2, 3 फिर अली चौथे खलीफा। और वो अनार पे कलम से पेन से नहीं लिखा था, अनार पे यूं लिखा गया था गोया अल्लाह ने खुद लिख के भेजा है। और जनाब ये आके बादशाह को दिखाया, कहा बादशाह साहब ये देखिए, शिया कहते हैं वो हक पर हैं, वो कहते हैं अली पहले खलीफा हैं, मगर अल्लाह ने अनार पे लिख दिया अली चौथे खलीफा हैं। अब बादशाह हैरान, क्योंकि बिल्कुल वो यूं लिखा हुआ था कि बिल्कुल गोया वो अनार पर हकीकी तौर पे दरख्त पे से ही लिखा हुआ, नीचे उसने तोड़ के आके ऐसे दिखाया, बिल्कुल कलम वलम नहीं था, बिल्कुल ऐसे लगा था कि उस पर उसने इंग्रेव किया हुआ है। बादशाह कहते हैं शियों को बुलाओ, बड़े बड़े शिया लीडर्स को बुलाया, का ए शियो मैं तुमको अब तक हक पे समझता था,
मगर अब तो अल्लाह ने इस अनार पे लिख दिया कि अली तो चौथे खलीफा हैं, तुम लोग हक पे नहीं हो। अगर तुम हक पे होते तो अल्लाह अनार पे ना लिखता कि अली चौथे खलीफा हैं, तुम गलत हो, मैं तुम सबको कत्ल कर दूंगा। बादशाह था। अब शिया बेचारे डर गए। ये यहां पे गौर कीजिएगा, शिया डर गए और डर के उन्होंने कहा बादशाह, क्योंकि जब उन्होंने अनार देखा ना, अनार पे पेन से पेंसिल से नहीं लिखा था, यूं लिखा था कि खुद अनार ही पे लिखा हुआ है। और जनाब शियों ने कहा कि बादशाह साहब आप हमें 3 दिन की मोहलत दीजिए, हम इसका जवाब लेकर आते हैं। ये जुमला याद रखिएगा, बादशाह 3 दिन की मोहलत दी। हमारा मौजू क्या चल रहा है, वक्तहु इलैहिल वसीला, और उसमें हम क्या कह रहे हैं कि देखो मांगो तो यकीन से मांगो, इमाम पे शक ना करो। यहां शियों ने बड़ी गलती की, उन्होंने कहा 3 दिन की मोहलत दीजिए। अच्छा इन 3 दिनों में उन्होंने क्या करना था, इन 3 दिन उलमा उरफा बुजुर्ग शियों को इन्होंने जमा किया कि भाई बादशाह ने 3 दिन की मोहलत दी है वरना सबके सर काट देगा, बुजुर्ग छोटे बड़े मर्द औरत सबको मार देगा। क्यों? क्योंकि बादशाह ने कहा अनार पे अल्लाह ने वो चीज लिखी है जो शियों के अकीदे के बिल्कुल खिलाफ है, तो क्या करें। इन्होंने 70 के करीब बुजुर्ग उलमा उरफा आबिद जाहिद को बुलाया, उनमें से जो सबसे बड़े आबिद जाहिद थे 10 लोग इंतखाब किए, उन 10 में जो सबसे बड़े आबिद थे 3 इंतखाब किए। कहा तुम में से हर एक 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 रात बयाबान में सहरा में जाएगा, रोएगा, गिरिया करेगा, मातम करेगा, इमाम जमाना से मदद मांगेगा कि इमाम हमें इस मुसीबत से बचाएं, क्योंकि हमारे मददगार इमाम जमाना ही है। अगर इस मुश्किल से कोई बचा सकता है वो मौला इमाम जमाना है। पहली रात एक आबिद, बड़ा आबिद समझिए 70 में से 10 में से 3 यानी करीम इन्होंने भेजी। पहला गया, बड़ी दुआएं, बड़ा गिरिया, बड़ा नेक भी था, कोई गुनहगार नहीं था, मगर इमाम की ज्यारत नहीं हुई। दूसरा दिन, दूसरी रात, दूसरा गया, गिरिया जारी, दुआ मातम, मौला मदद फरमा, ये जाने खतरे में है, बच्चे मारे जाएंगे, औरतें मारे जाएंगी, मारी जाएंगी, मौला आप ही मदद, मगर कोई इमाम की ज़ियारत नहीं हुई। तीसरी रात ईसा बहरेनी गए, रो रहे हैं, कहते हैं मैं रो रहा था, अचानक मुझे नूर नजर आया और मुझे एक आवाज सुनाई दी, ए ईसा बहरेनी क्या काम है हमसे तुम्हें। कहता है मैंने सर नीचे था, मैंने कहा मुझे आपसे काम नहीं है, मुझे कायनात के इमाम से काम है। कहा जरा सर तो उठा के देखो, कायनात का इमाम सामने है। कहा कदमों पे गिरता हूँ, कहता हूँ मौला आपका बहुत शुक्रिया कि आप मदद को आ गए। अब इमाम ने उसे बताया कि उस वजीर ने क्या साजिश की थी, उसने क्या कॉन्स्पिरेसी की थी, किस तरह से अनार पे जनाब ये उसने लिखा था। मगर ईसा बहरेनी का सवाल, ये वही बात जो मैंने कहा कि यकीन। ईसा बहरेनी ने कहा मौला आप पहले दिन मदद को नहीं आए, आपने मदद करनी थी तो पहले दिन मदद को क्यों नहीं आए, सवाल तो होता है ना। मौला दूसरे दिन फिर आपसे बड़ी दुआएं हमने की मगर आप दूसरे दिन भी नहीं आए, मौला तीसरे दिन आने का सबब क्या था। आप तो पहले दिन भी आ सकते थे ना, आप तो दूसरे दिन भी आ सकते थे, तीसरे दिन आने की वजह क्या है। इमाम कहते हैं ऐसा बहरेनी तीसरे दिन आने की वजह यह थी कि तुम लोगों ने बादशाह से 3 दिन की मोहलत मांगी थी, तुम लोगों को मुझ पे यकीन नहीं था, तुम लोगों को मुझ पर ईमान नहीं था, जबानी तो ईमान था कि मददगार इमाम है, मगर तुम लोगों को मुझ पे यकीन नहीं था, इसीलिए तुमने कहा 3 दिन मांगेंगे, 70 आबिदों में से 10 को सिलेक्ट करेंगे, 10 में से 3 को सिलेक्ट करेंगे, फिर वो एक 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 रात जाके दुआ करेंगे, फिर इमाम से मुलाकात होगी। अरे ए ईसा बहरेनी मेरा पैगाम, इमाम जमाना का पैगाम सारे शियों को जाकर बता दो कि ए शियो, अगर उसी वक्त जब बादशाह तुम्हें धमका रहा था कि अगर इसका जवाब लेकर नहीं आओगे मैं तुम्हारे सर काट दूंगा, तुम्हारे बीवी बच्चों को मार दूंगा, अगर वहीं पर तुम शिया दिल की गहराइयों से कहते या साहिब ज़मान अदरकनी, मैं वहीं तुम्हारी मदद को आ जाता।
یہ واقعہ بہترین ایک لیسن ہے، درس ہے کہ اے شیعہ زبانی شیعہ کب تک رہو گے؟ ذرا آئیے زبانی شیعہ سے نکلے، حقیقی شیعہ بنے۔ تمہیں مجھ پہ یقین نہیں تھا، تمہیں مجھ پہ شک تھا، تبھی تم نے 3 دن کی مہلت مانگی کہ 3 دن محنت کریں گے۔ اگر تمہیں مجھ پر یقین ہوتا اسی وقت مجھے بلاتے، اسی وقت مجھ سے مدد مانگتے، اور میں اسی وقت تمہاری مدد کروں۔ آج ہمارا یہی حال ہے، شیعوں کا یہی حال ہے کہ جناب مشکلات میں امام سے مدد مانگتے ہیں مگر یقین نہیں رکھتے، یقین کی بہت کمی ہے۔ کل آپ نے سنا، جب امام پر یقین ہو تو پھر شیعہ امام کی کبھی مخالفت نہیں کرتا، کیونکہ ہم بات اسی کی مانتے ہیں جس پر یقین ہوتا ہے، پھر شیعہ امام کی اطاعت کرے گا۔ اور کل میں نے آپ کو ایک 15 منٹ کے عمل کے بڑے فضائل سنائے تھے کہ بھائی ایک 15 منٹ کا عمل ہے، آئیے امام کی اطاعت کریں، یہ 15 منٹ کا عمل اپنی زندگیوں میں لے کر آ جائیں۔ جو آج اس عمل کا نام سننا نہیں چاہتے، بلند ترین صلوات محمد آل محمد۔ آپ نے صلوات پڑھ کے یہ کہا کہ آج ہم اس عمل کا نام سننا نہیں چاہتے، اب جو اس عمل کا نام سننا چاہتے ہیں تو بلند تر صلوات۔ عجل فرج، 3-4 دن اور ہم آپ کے مہمان ہیں، یہ صلوات کے ذریعے سے ہم آپ کا ٹیسٹ لیتے رہیں گے کہ آپ کا صرف بدن یہاں پر ہے یا ذہن بھی ہمارے ساتھ ہے۔ تو اب ایک بلند ترین صلوات، آئیے امام پر یقین بڑھائیں، یعنی امام کی اطاعت اپنی زندگیوں میں لے کر آئیں۔ کل آپ نے سنا سلمان فارسی امام کی اطاعت کی وجہ سے منا اہل البیت بنے۔ اب دیکھیے وہ کل کا جو عمل اور پھر مسائل، کل کا پیارا عمل میں نے آپ کو اس کے فضائل سنائے کہ اگر آپ کے 30,000-50,000 گناہ ہوں گے تو اس 15 منٹ کے عمل کی وجہ سے 30,000 گناہ معاف ہو جائیں گے۔ فائدہ آپ کو کہ اس کا اجر صرف خدا بتا سکتا ہے، صرف خدا دے سکتا ہے۔ وہ عمل کیا ہے؟ اس عمل کا نام ہے نماز تہجد، نماز شب۔ کل آپ نے جتنے فضائل سنے تھے نا، وہ سارے نماز شب کے تھے، وہ سارے نماز تہجد کے فضائل تھے کہ اے لوگوں نماز تہجد پڑھو گے تو تمہارے 50,000 اگر قیامت کے دن گناہ ہوں گے تو 30,000 گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اس کے صدقے میں علامہ طباطبائی اور اگر دنیا چاہتے ہو تو نماز تہجد پڑھو، اگر آخرت چاہتے ہو تو نماز تہجد پڑھو، اگر کسی کو ٹینشن ہے، اسٹریس ہے، ڈپریشن ہے تو نماز تہجد پڑھو، تمہارا ٹینشن ختم ہو جائے۔ اگر کسی کا رزق کم ہے تو نماز تہجد پڑھو، رزق میں اضافہ ہو جائے۔ اگر کوئی چاہتا ہے دنیا اور آخرت میں اس کا چہرہ نورانی ہو تو نماز تہجد پڑھو، تمہارا چہرہ نورانی ہو جائے۔ محمد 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 وعجل فرجہ۔ انشاءاللہ اور دوسری باتیں نماز تہجد کے متعلق کل آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، مگر علی کا چاہنے والا، حسین کا عزادار کبھی نماز تہجد چھوڑ ہی نہیں سکتا۔ دیکھیے ایک عزادار ہے، زبانی عزادار جو مجلس میں آتا بھی ہے، مجلس میں روتا بھی ہے، جیسے آنکھوں سے گناہ کرتا ہے، یہ زبانی عزادار ہے۔ ایک عزادار ہے مجلس میں آتا ہے، کان سے نوحے بھی سنتا ہے، مجلس بھی سنتا ہے، مسائل بھی سنتا ہے، باہر نکلتا ہے انہی کانوں سے گانے سنتا ہے، یہ زبانی عزادار ہے۔ ایک عزادار ہے زبان سے یا حسین یا حسین یا حسین کہتا ہے مگر باہر جاتا ہے اسی زبان سے گالی دیتا ہے، یہ ہے زبانی عزادار۔ آئیے حقیقی عزادار حسین بنے۔ حقیقی عزادار جب ان آنکھوں سے روتا ہے تو ان آنکھوں سے کبھی نامحرم کو نہیں دیکھتا۔
हकीकी अदादार जब ज़बान से या हुसैन कहता है, कभी इस ज़बान से गीबत नहीं करता, गाली नहीं देता, फितना नहीं कराता। हकीकी अदादार हुसैन जब कानों से नोहाए हुसैन सुनता है, फिर इस कान से कभी गाने गुना गीबत नहीं सुनता। और हकीकी अजादार नमाज तहज्जुद कभी नहीं छोड़ता। क्यों? क्योंकि मेरे मौला हुसैन ने आखिरी वक्त जब बहन ज़ैनब से खुदा हाफिज किया तो यही कहा, बहन ज़ैनब मुझे नमाज तहज्जुद में जरूर याद रखना। जिसके दिल में इश्क इमाम हुसैन होगा वो नमाज तहज्जुद पढ़ेगा इमाम को खुश करने के लिए, वो नमाज तहज्जुद अदा करेगा इमाम को खुशी देने के लिए। और मौला सज्जाद फरमाते हैं शाम गरीबा को जब सारे खैमे जल गए ना, मैंने देखा मेरी पुप्पी अम्मा, मेरी पुप्पी ज़ैनब जले हुए खैमों पे खड़े होकर नमाज तहज्जुद पढ़ रही है। भाई हमारा तो ये हाल होता है ना कि किसी का एक बाप या एक माँ भाई बहन मर जाए तो हमारी वाजिब नमाजें भी कभी कभी कज़ा हो जाती हैं। ये हमारा हाल है, नमाज तहज्जुद मुस्तहब नमाज है, मगर बीबी ज़ैनब हुसैन मारे गए, औलो मोहम्मद मारे गए, अकबर मारे गए, कासिम की लाश पामाल हुई, असगर के गले पे तीर लगा, सकीना को तमाचे लगे, मगर बीबी ज़ैनब ने शाम गरीबा भी नमाज तहज्जुद कज़ा नहीं की। ए मौला के आशिको, ए बीबी के मुहिब्बो, नमाज तहज्जुद कभी कज़ा न करो, कम से कम दो रकत पढ़ लो, कम से कम एक रकत पढ़ लो। इमाम सज्जाद फरमाते हैं हकीकी अज़ादार कभी नमाज तहज्जुद कज़ा नहीं करता। इमाम सज्जाद फरमाते हैं मैंने देखा जिंदान है, मेरी पुप्पी ज़ैनब बैठ कर नमाज तहज्जुद पढ़ रही है। मैंने पूछा पुप्पी अम्मा बैठ के नमाज तहज्जुद क्यों पढ़ रही है, फरमाया जिंदान में खाना इतना कमाता है, हम बच्चों में तकसीम कर देते हैं, अब तुम्हारी पुप्पी में ताकत न रही कि खड़े होके नमाज तहज्जुद पढ़े। ए अज़ादार, हकीकी अज़ादार कभी नमाज तहज्जुद कज़ा नहीं करता। आइए इताअत करें, मौला को वादा दे, मौला आज के बाद नमाज तहज्जुद जरूर पढ़ूंगा। सीनों पे हाथ रखिए, आंखों को बंद कीजिए, और बुलंद आवाज़ से सब मिलके अस्सलाम अला ताकि तसव्वुर करें करबला में है हुसैन, जख्मों से चूर चूर है, और आप सीने पे हाथ रख के करें सलाम से बलंद कीजिए, सब मिल के मौला हुसैन को बुलाइए, मेरे मौला या हुसैन जान।
انجان میرے مولا آپ صرف مجلس میں وہ بھی صرف مصائب میں آ کے روتے ہیں مگر میرے مولا حسین کے مظلوم بیٹے میرے مولا سجاد زین العابدین قدم قدم پہ روتے تھے روایت میں ملتا ہے مولا وضو کے لیے ہاتھوں میں پانی اٹھاتے تھے جیسے پانی پہ نظر پڑتی تھی رو رو کے کہتے تھے ہائے علی اصغر ہائے علی اصغر اتنا روتے تھے کہ پانی آنسوؤں میں بدل جاتا تھا آپ صرف مصائب میں روتے ہیں وہ بھی بڑی مشکل سے مگر مولا سجاد جب سے کربلا کے بعد مدینہ واپس آئے جب مولا سجاد کی نظر گوشت کے ٹکڑوں پہ پڑتی تھی مولا رو رو کے کہتے تھے آئے میرے بول کر دیا جب مولا سجاد کسی مومن کو حیوان ذبح کرتا دیکھتے تھے مولا اس کا ہاتھ پکڑ کے کہتے تھے مومن کیا تم نے اس حیوان کو پانی پلایا ہے مومن ساروں قطار روتا تھا مولا اللہ کے رسول نے فرمایا حیوان کو پہلے پانی پلا ہو پھر حیوان کو ذبح کر مولا کربلا کا رخ کر دے تھے السلام مولا الحسین بابا لوگ حیوانوں کو پانی پلاتے مگر آپ کو پیاسا شہید کیا جب مولا اتنا گریا کرتے تھے ایک مرتبہ ایک مومن مولا کے پاس آیا کہا مولا آپ اتنا گریا کیوں کرتے ہیں مولا نے کہا مومن یعقوب کے 12 بیٹوں میں سے ایک یوسف آنکھوں سے غائب ہوا یعقوب نے اتنا گریا کیا آنکھیں سفید ہو گئی اے مومن تو مجھ سے پوچھ رہا ہے میں اتنا گریا کیوں کرتا ہوں مومن ہمارے ایک دن میں 18 یوسف مارے گئے مومن کہتا ہے مولا یہ سچ ہے ایک دن میں آپ کے 18 یوسف مارے گئے مگر مولا شہادت تو آپ کا ورثہ ہے آپ اتنا گریا کیوں کرتے ہیں اتنا سننا تھا مولا کے گریے میں اضافہ ہوا مولا نے کہا میرا حال تم نے انصاف نہ کیا ہاں شہادت ہمارا ورثہ ہے مگر ماں بہنوں کے ساتھ
कीजिए, सब अपने हाथों को बुलंद कीजिए, इमाम जमाना को बुलाइए। अल्लाहुम्मा अज्जल वली यकल फराज, बुलंद अल्लाहुम्मा अज्जल वली, बुलंद अल्लाहुम्मा अज्जल वली। मेरे अल्लाह इमाम जमाना का जल्द ज़ुहूर फरमा, ताकि उन ज़ालिमों से इंतकाम ले जो ज़ैनब को बाजारों में लेकर आ गए। मेरे अल्लाह इमाम जमाना का जल्द ज़ुहूर फरमा, जो बीमार बेहक बीमार करबला उन्हें शफा अता फरमा, हमें इमाम की इताअत करने की तौफीक अता फरमा, हमें नमाज तहज्जुद पढ़ने की तौफीक अता फरमा। मेरे अल्लाह जो बे औलाद आए बेहक बीबी सकीना उन्हें औलाद नसीब फरमा। अपने मरहूमीन के लिए, हमारे मरहूमीन के लिए, हाज़िरीन मजलिस के मरहूमीन के लिए सूरह अल-फातिहा।